कोरोना के बढ़ते कहर के कारण देश भर में लॉकडाउन 4 की शुरुआत हो गई है। ऐसे में लॉकडाउन के कारण न सिर्फ आमजनों को बल्कि बेजुबानों के सामने भी खाने की किल्लत खड़ी हो गई है। ऐसे में वाराणसी के दशाश्वमेध घाट पर नित्य संध्या गंगा आरती कराने वाली संस्था गंगा सेवा निधि ने इन बेजुबानों का पेट भर रही है। सुशांत मिश्रा। सुशांत जी, कुत्तों को आप खिला रहे हैं, क्या है ये जब से ये लॉकडाउन हुआ है तब से ये जो जीव जंतु हैं इन लोगों के खाने पीने की कोई व्यवस्था नहीं हो पा रही थी, तो हम सब लोग द्वारा मिल के इनके लिए चावल, अंडा और चिकन मिला के एक में पका के उसमें और सब जितने भी घाट पे जो जीव जंतु हैं उन लोगों को खिलाया जा रहा है हम लोग की तरफ से। कितनी संतुष्टि, बहुत खुशी मिलती है। इन लोग भी जीव जंतु हैं, कोई है नहीं इन लोगों का इस समय यहाँ पे आवागमन हर तरीके से बंद है यहाँ पे, तो कोई आ नहीं रहा है। इस वजह से इन लोगों को खाने का नहीं हो पा रहा था, तो इस वजह से हम लोग सब लोग मिल के सब लोगों को खिलाते हैं रोज़ प्रतिदिन जब से ये लॉकडाउन हुआ है। अच्छा लगता है जी, बहुत अच्छा लगता है।